हेलो फ्रेंड्स, इलेक्ट्रिक पॉइंट में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त शाहबाज मलिक। दोस्तों, आज इस वीडियो में मैं आपको होम थिएटर को रिपेयर करने का स्टेप बाय स्टेप तरीका बताऊंगा। इसमें मैं आपको आज हर कंपोनेंट की जानकारी दूंगा और ये बताऊंगा कि अगर आपका होम थिएटर खराब हो गया है, चाहे उसके अंदर कोई भी दिक्कत हो, कोई भी परेशानी हो, तो आप किस तरीके से अपना होम थिएटर को चेक करना स्टार्ट करेंगे, कहाँ से चेक करेंगे और किस किस कंपोनेंट पर कितनी कितनी वोल्टेज आएगी और मल्टीमीटर से उसको कैसे चेक करेंगे। ये सब चीजें दोस्तों आज इस वीडियो में हम कवर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले होम थिएटर में काम शुरू होता है ट्रांसफार्मर के द्वारा। ट्रांसफार्मर हमारी 220 वोल्टेज को स्टेप डाउन करता है और ट्रांसफार्मर के आउटपुट में आप देख सकते हैं इसमें 3 वायर हैं, 2 हरी और 1 पीली। दोनों हरी वायर में 16 वोल्टेज है और जो बीच की पीली वायर है उसमें 0 वोल्टेज है। फिर ट्रांसफार्मर हमारी 220 वोल्टेज को 16 वोल्टेज में कन्वर्ट कर रहा है। उसके बाद आप देखिए कि ऊपर ये 4 20-30 आईसी लगी हुई है। इनमें से जो राइट की 2 20-30 आईसी हैं वह हमारे स्पीकर की साउंड को एम्पलीफाई करती हैं और जो लेफ्ट साइड में 2 20-30 आईसी लगी हुई हैं वह हमारे बूफर की साउंड को एम्पलीफाई करती हैं। इन आईसी को चेक करने के लिए फ्रेंड्स मैंने पहले ही एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, अगर आप चाहें तो आप वह वीडियो देख सकते हैं। लेकिन मैं आपको एक और नया तरीका इस वीडियो में आज बताऊंगा। अगर आप चाहें तो उस तरीके से भी चेक कर लें जो मैं आज बताने वाला हूं, या जो हमने पहले बताया आप उससे भी अपनी आईसी को चेक कर सकते हैं। तो इस नए तरीके में दोस्तों मैं आज आपको बताऊंगा। तो ये देखिए, जो हमारे ट्रांसफार्मर से जो मैंने पहले बताया था इसमें वोल्टेज आई है 16 और 16 2 वोल्टेज आई है, तो वह वोल्टेज इसकी पिन पर जाएंगी। तो आप देखिए इसकी एक पिन पर 16 वोल्टेज आ रही है, दूसरी पिन पर -16 वोल्टेज आ रही है और बाकी की जो 3 पिन है उन सब पर 0 वोल्ट आ रही है। तो ये वाली आईसी ठीक है। इसी तरह से आप सब आईसी को चेक करिए, सब में वोल्टेज सेम ही आएगी। अगर यह वोल्टेज में डिफरेंस बहुत ज़्यादा या बहुत कम होगा तो वह आईसी खराब होगी। अगर आपके पास कोई और होम थिएटर है जिसमें जब आपने चेक किया तो उसके ट्रांसफार्मर में आउटपुट में 16.5 की जगह 15 या 20 वोल्टेज आई, तो उसी हिसाब से ही आपको एडजस्ट करना होगा कि आपकी आईसी में उतनी ही वोल्टेज आएगी, 16.5 नहीं रहेगी, क्योंकि हमारे केस में यहाँ पर 16.5 है। इसके बाद आप दोस्तों देखिए कि इसके अंदर 2 आईसी 4558 बीच में लगी हुई हैं। इसमें से जो राइट वाली आईसी है इसका काम वूफर की बेस को बढ़ाना होता है और जो लेफ्ट में लगी हुई होती है उसका काम स्पीकर की साउंड को बढ़ाना होता है। तो अगर आपके होम थिएटर में बेस या स्पीकर साउंड कम आ रही है तो आप इन 2 आईसी को भी चेक करिए, हो सकता है आपकी ये आईसी भी खराब हो। और मैं आपको दिखा देता हूँ कि इसको चेक किस तरीके से किया जाए। हमारे पास 2 वोल्टेज हैं, +16 और -16 जो हमारे ट्रांसफार्मर से आई है, वह दोनों वोल्टेज के अंदर जाएंगी कि 2 पिनों में यह वोल्टेज होनी चाहिए। तो आप वीडियो में देखिए, हमने इसको चेक करना स्टार्ट किया है और इसकी पिन पर 15 पॉइंट समथिंग वोल्टेज आ रही है, जो कि यह दर्शाता है कि यह दोनों आईसियां हमारी बिल्कुल ठीक है। इसके बाद आप देखिए यह 16 वोल्टेज यहाँ से इन वायर के थ्रू सीधा हमारे MP3 कार्ड पर जाएगी। आप वीडियो में देख सकते हैं, हमने आपको चेक कर भी दिखाया है। इसके बाद इस 16 वोल्टेज को IC 7805 7805 आईसी के द्वारा 5 वोल्ट में कन्वर्ट किया जाएगा, क्योंकि हमारा MP3 USB कार्ड 5 वोल्ट की सप्लाई पर चलता है। USB कार्ड की चेकिंग आप आसानी से कर सकते हैं। इसके लिए बस आपको ये देखना है कि ट्रांसफार्मर से जो वोल्टेज आ रही है क्या आईसी के द्वारा उसे आसानी से 5 वोल्टेज में कन्वर्ट किया जा रहा है या नहीं। अगर ऐसा हो रहा है 5 वोल्टेज आईसी से आउटपुट हो रही है और इनपुट में आईसी पर
16 वोल्टेज आ रही है तो सही है, आपका कार्ड सही है। इस वीडियो में ट्रांसफार्मर से जो 0 वोल्ट आउटपुट में निकले हैं वह हमने अर्थिंग पॉइंट लिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि कितनी आसानी से हम होम थिएटर को चेक कर सकते हैं। बस आपको करना ये है कि ट्रांसफार्मर से आउटपुट हुई वोल्टेज को सभी कंपोनेंट पर चेक करना है, चाहे वह आईसी हो, फिल्टर कैपेसिटर हो या रेक्टिफायर डायोड हो। बस आपको उस वोल्टेज को फॉलो करते जाना है और आपके सारे कंपोनेंट चेक हो जाएंगे। और दोस्तों, हमने कोशिश की है कि हम इसके अंदर सभी तरह की आईसी और सब कुछ बता दें आपको, कि ताकि कोई भी प्रॉब्लम हो, कोई भी समस्या हो आपके होम थिएटर में, आप बड़े आसानी से उसको ठीक कर लें। लेकिन अगर हमारे से इसमें बताने में कुछ कमी रह गई हो और अगर आपके होम थिएटर में कुछ अलग ही तरह की प्रॉब्लम है तो आप उसे कमेंट करें और हम आपको भरोसा दिलाते हैं कि जल्द से जल्द हम आपकी उस समस्या का समाधान करेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इसे शेयर करें, लाइक करें, और अगर आपको हमारा चैनल पसंद आया और अगर आप हमारे चैनल से जुड़े रहना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।